Okay, welcome back once again to all my dear students. Today, next video. In this video, we are going to discuss about the ionic radius. But before discussing this video, let us revise the topic which we had discussed last time, that is the atomic radius. First of all, we had discussed that the atom is a very small particles. So to find out the atomic radius of individual atom, it is very difficult. So we have to take the molecules, means just like a H2 molecules is there. So between the nucleus of a two atom, whatever the average distance is there, half of that distance is said to be the atomic radius that we had discussed. As for example, we had taken that just like a chlorine atom is there, and there is a covalent bond between the two chlorine-chlorine atom is there. The average distance between the nucleus of a two atom, that is a 199 picometer. And half of that is called the atomic radius. So atomic radius, that is a 98 picometer. Same way metallic radius, if you want to find out, then you have to take the metal just like a copper. Then after we have discussed that in period as well as in the group. In period, when we move from left to right, what happened? That atomic radius will be decreased. Why? Because when we move from left to right, we can say that the atomic number will be increased, but the principal quantum number will remain same. And that's why we can say that when the principal quantum number will be same, so the effective nuclear charge will be increased inside the nucleus. And that's why we can say that the outermost orbit electron is more attracted towards the nucleus. That's why we can say that the size will be decreased, so that the atomic radius is also decreased. But when we move from top to bottom, what happened? That when we move from top to bottom, we can say that the atomic number will be increased. Same time, we can say that the principal quantum number is also increased, that is the n, right? 1, 2, 3, 4. That's why the distance between the nucleus and the electron, outermost orbit electron, will be increased. And that's why we can say that the atomic radius will be increased when we move from top to bottom in group. Okay, so up to this much we have discussed. Today we are going to discuss about the ionic radius. Let us start about the ionic radius. Okay, so first of all, you have to know that what do you understand about the ionic radius. Let us start. Ionic radius. Chalo. पहले तो आयोनिक रेडियस, वी कैन से दैट एटम फॉर्म पॉजिटिव आयन बाय लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन. वी कैन से दैट एटम फॉर्म पॉजिटिव आयन बाय लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड नेगेटिव आयन right, by gain of electron. ये तो हमको मालूम है कि कोई भी एटम होगा, अगर वो एटम न्यूट्रल है, तो अगर वो एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो इट बिकम्स अ पॉजिटिव चार्ज, और अगर वो एटम इलेक्ट्रॉन को गेन करता है तो इट बिकम्स अ नेगेटिव चार्ज. एज फॉर एग्जाम्पल, जस्ट लाइक अ सोडियम है, राइट right? तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया एंड इट बिकम्स अ पॉजिटिव चार्ज, राइट. और यहां पे पॉजिटिव चार्ज हो गया. और क्लोरीन है, तो उन्होंने एक इलेक्ट्रॉन को गेन किया और ये बिकम्स, दिस बिकम्स अ नेगेटिव चार्ज, दिस Cl2 एंड हियर 2, सो हियर आल्सो 2. सो दिस इज अ सिंपल एग्जांपल. यहां पे न्यूट्रल एटम था, इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो बिकम्स पॉजिटिव चार्ज. यहां पे न्यूट्रल एटम था, इलेक्ट्रॉन गेन किया तो इट बिकम्स अ नेगेटिव चार्ज. ये बात तो आपको मालूम होनी चाहिए. नाउ आयोनिक रेडियस इज कैन बी मेजर बाय मेजरिंग डिस्टेंस बिटवीन पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयन. आयोनिक रेडियस इज मेजर बाय मेजरिंग
distance between positive and negative ion in ionic crystal, positive and negative ion in ionic crystal. अगर जो आयोनिक क्रिस्टल होता है उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के बीच में जो डिस्टेंस है ना, उसको हम बोलते हैं आयोनिक रेडियस. अंडरस्टैंड? इज इट क्लियर? द पॉजिटिव आयन इज स्मॉलर देन इट्स प्रेजेंट पेरेंट्स एटम, राइट? यहां पे दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट द पॉजिटिव आयन इज स्मॉलर देन their parent atom, right? So the positive ion will be smaller than its parent atom because it has a less electron, whereas their positive charge are similar, whereas their positive charges are similar. हम देखते हैं, देखो यहां पर क्या लिखा कि the positive ion is smaller than its parent atom. तो the size of the positive ion will be smaller than its parent atom. क्यों ऐसा? Means because this means that the effective nuclear charge is higher in positive ion than the parent atom. I can write down. This means that the effective nuclear charge is higher in positive ion, than its parent atom. Effective nuclear charge किसमें high होगा? तो positive ion में, as compared to that of parent atom. क्यों ऐसा? तो हम देखते हैं कि ऐसा क्यों हुआ कि पॉजिटिव चार्ज आयन विल बी मोर इन द पेरेंट एटम. एज फॉर एग्जांपल, अगर मैं एग्जांपल लेता हूं कि यहां पे सोडियम है. देखो व्हाट इज द एटॉमिक नंबर ऑफ सोडियम? आई कैन से दैट इट इज अ 11. सो आई कैन से दैट हाउ मेनी प्रोटॉन इज प्रेजेंट हियर? द प्रोटॉन विल बी इलेक्ट्रॉन, 11. इलेक्ट्रॉन इज ऑल्सो 11, राइट? So whenever I am going to write down this, then this structure is just like a 2, 8, and 1. So yahan pe 1, 2, and 3. Please pay attention. Same way, if I write here Na plus, atomic number is 11, right? So here proton is how much? So it is a 11. Electron is how much? It is a 10. See. Smaller because it has a less electron, whereas the positive charge are similar. 11, 11. Understand? Yeah. So now here 2 and 8 electronic configuration. यहाँ पे देखो 1 and 2. अभी क्या होगा कि इसमें ये देखो कि ये एक इलेक्ट्रॉन है, it will be in the outermost orbit, और यहाँ पे nucleus में proton कितने हैं? तो proton will be 11. और यहां पे प्रोटॉन 11 है, राइट? बट हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर? ओनली 10 इलेक्ट्रॉन्स आर देयर. हाउ मेनी? बट यहां पे कितने इलेक्ट्रॉन थे? 11. सो यहां पे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज विल बी इंक्रीज, सो दैट द अट्रैक्शन विल बी मोर. किसमें अट्रैक्शन ज्यादा होगा? Na प्लस में. एंड दैट्स व्हाई इफ अट्रैक्शन इज मोर, वी कैन से दैट आउटर मोस्ट ऑर्बिट इलेक्ट्रॉन इज मोर अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द न्यूक्लियस. तो उसकी साइज क्या आएगी? कम. तो इसीलिए हम ऐसा बोलते हैं कि हियर वी कैन से दैट द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज मोर इन द पॉजिटिव आयन एज कंपेयर टू दैट ऑफ पेरेंट एटम.
इसका पैरेंट एटम ये है, राइट, एंड दैट्स व्हाई वी कैन से दैट द साइज ऑफ व्हाट पॉजिटिव आयन विल बी लेस देन दैट ऑफ व्हाट इट्स पैरेंट एटम. अंडरस्टैंड, इज इट क्लियर? ये बात आपको मालूम होनी चाहिए कि पॉजिटिव चार्ज आयन की साइज उसके पैरेंट एटम से कम होती है. क्यों? क्योंकि पॉजिटिव चार्ज में इलेक्ट्रॉन लेस होते हैं और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज विल बी मोर, एंड दैट्स व्हाई द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विल बी मोर, सो वी कैन से दैट इट्स साइज विल बी लेस. अंडरस्टैंड? सो दिस इज द रीजन. ओके, दिस इज ऑल अबाउट द पॉजिटिव आयन. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द नेगेटिव आयन. ये पहले लिख दो. चलो, चलो अब हम देखते हैं नेगेटिव चार्ज आयन. ये हो गया ना. नाउ नेगेटिव चार्ज, सी आई कैन से दैट द साइज ऑफ नेगेटिव आयन इज बिगर देन द साइज ऑफ नेगेटिव आयन इज bigger than किससे? its parent atom, than its parent atom. positive charge की size उसके parent atom से कम होगी और negative charge की sign जो उसके parent atom से ज्यादा होगी, right, size ज्यादा होगी. तो why? because it has more electron. because यहां पर लिखो because it has more electron. ये उसमें इलेक्ट्रॉन क्या होगा? ज्यादा, right? whereas the positive charge are same, right? whereas the positive charge are same. उसमें positive charge क्या आएगा? same. example लेते हैं. इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज लोअर इन नेगेटिव आयन, हेंस इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज आर इज लोअर इन नेगेटिव आयन देन इट्स पैरेंट एटम, इज लोअर इन नेगेटिव आयन देन इट्स what? पैरेंट एटम. पैरेंट एटम, राइट, एंड दैट्स व्हाई द साइज विल बी मोर. इसलिए हम ऐसा बोलते हैं कि नेगेटिव चार्ज की साइन उसके पैरेंट एटम से ज्यादा होगी और पॉजिटिव चार्ज की साइन साइज उसके पैरेंट एटम से कम होगी, राइट. एज फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं लेता हूं एग्जाम्पल यहां पे कि अगर यहां पे क्लोरीन है और यहां पे Cl- है, यहां पे एटॉमिक नंबर क्या है इसका? 17. तो यहां पे प्रोटॉन क्या आएगा? 17. बट इलेक्ट्रॉन इज ऑल्सो 17. यहां पे प्रोटॉन 17 बट इलेक्ट्रॉन विल बी मोर 18. सी मोर इलेक्ट्रॉन, सो दैट्स व्हाई वी कैन से दैट द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज विल बी लेस, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कहां पे आएगा? न्यूक्लियस में, राइट. तो इसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज लेस है तो अट्रैक्शन क्या होगा? कम. And that's why the size will be more. Understand? So negative charge ion की size ज्यादा होगी उससे parent, उसके parent atom से. That's why the ionic size I can write down that sodium की size ज्यादा है किससे? Na plus से. और यहां पर Cl minus की size ज्यादा है किससे? Cl से. Understand? तो यहां पर positive charge की sign कम होगी और negative charge की sign ज्यादा होगी. Understand? So this is all about the ionic radius. But when they form the ion, it has a tendency to lose the electron, it becomes a positive charge ion. If it has a tendency to gain the electron, it becomes a negative charge ion. Right on.
Next, we can also say that we also find equal number of electron in some ion and atom. Let us see the equal number of electron in some atom and ion. Equal number of electron in some atom and ion. तो उसको क्या बोलते हैं? आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, उसको हम बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। ये बात आपको मालूम होनी चाहिए, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज किसको बोलते हैं। कई एमसीक्यूज इसमें से आएंगे, राइट? सो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मींस द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर सेम। फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल लेता हूं यहां पे, अगर मैं यहां पे लिखू ओ माइनस टू, देन एफ माइनस, देन आई कैन राइट डाउन एन ए प्लस एंड देन आई कैन राइट डाउन एम जी प्लस टू। यहां पे देखो इसका एटॉमिक नंबर एट, ये 9, ये 11 और ये 12। सभी में प्रोटॉन अलग अलग होगा, यहां पे प्रोटॉन 8, यहां पे प्रोटॉन कितना 9, यहां पे प्रोटॉन 11 और यहां पे प्रोटॉन क्या आएगा 12, राइट? तो इलेक्ट्रॉन यहां पे इस सब में, यहां पे देखो प्रोटॉन 8 है तो इलेक्ट्रॉन इफ न्यूट्रल एटम देन 1 तो है, पर यहां पे दो इलेक्ट्रॉन गेन किए तो क्या 8 प्लस 2 10 इलेक्ट्रॉन। यहां पे देखो 9 है तो एक गेन किया तो 10, यहां पे 11 था एक डोनेट किया तो 10, यहां पे 12 था इलेक्ट्रॉन दो डोनेट किए तो 10। सो इफ द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर सेम देन सच अ स्पीसीज इज सेड टू बी द आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, अंडरस्टैंड? तो अगर इलेक्ट्रॉन सेम आए तो उस स्पीसीज को हम बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। अगर इसमें से ऐसा भी पूछा जाए कि यहां पे यू हैव टू राइट डाउन द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एटॉमिक साइज, देखो अगर मुझे ऐसा पूछा गया कि इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ आयोनिक साइज, आयोनिक रेडियस, चलो ओके आयोनिक रेडियस इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको लिखना है, तो यहां पे देखो कि सब में इलेक्ट्रॉन तो सेम ही है तो किसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है उसकी साइज क्या आएगी कम। तो इसमें देखो ये इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कितना है 12, ये 11, ये 9 और ये 8, तो जिसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है उसमें क्या, तो उसकी साइज क्या होगी कम, तो इसकी साइज सबसे कम तो Mg plus 2 is less than Na plus is less than F minus is less than O minus 2। ये बात आपको मालूम होनी चाहिए कि जिसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम है उसका अट्रैक्शन कम है। Why? Because the number of electrons are same, इलेक्ट्रॉन सेम है बट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज आर डिफरेंट एंड दैट्स व्हाई वी कैन से दैट दिस इज द करेक्ट ऑर्डर ऑफ आयोनिक रेडियस। किसकी रेडियस ज्यादा, किस आयन की साइज सबसे ज्यादा होगी तो ओ माइनस टू की। क्यों? क्योंकि उसमें प्रोटॉन कितना है 8, इसमें 9, इसमें 10, सॉरी 11 और इसमें 12, अंडरस्टैंड? सो दिस इज द ऑर्डर ऑफ आयोनिक रेडियस, राइट डाउन। चलो एक एग्जांपल लेते हैं, फाइंड आउट द आयोनिक साइज, राइट द करेक्ट ऑर्डर ऑफ आयोनिक रेडियस। चलो आयोनिक रेडियस का करेक्ट ऑर्डर आपको लिखना है, मैं यहां पे लिखता हूं Mg, then Mg plus 2, then Al and Al plus 3। चलो अभी इसका ऑर्डर, आयोनिक रेडियस का ऑर्डर मुझे लिखना है। कैसे आप लिखोगे यहां पे देखो, पहले तो Mg की साइज क्या होगी Mg plus से plus 2 से ज्यादा, तो आई कैन राइट डाउन that this will be greater than mg plus 2
एंड यहां पे भी ऐसा लिख सकता हूं an इज ग्रेटर देन am प्लस 3, तो mg की साइज ज्यादा हुई। अभी mg और al में से किसकी ज्यादा होगी, तो mg का एटॉमिक नंबर है 12 और al का कितना है 13। तो when we move from left to right, this is the atomic size, atomic radius, right? This is the not ionic radius. So when we move from left to right, we can say that the atomic radius will be decrease. That's why, किसकी size ज़्यादा होगी? तो mg की। चलो, एक mg आ गया। फिर बाद में क्या आएगा? तो mg की size किससे ज़्यादा है? al से। Is it clear? Is it clear? Okay, fine. Now you have to find out what that here. You have to find out the atomic radius. तो अभी किसकी साइज ज्यादा होगी, तो देखते हैं कि चलो अगर मैं यहां पे सो वन थिंग इज क्लियर, तो mg और al आ गया। फिर बाद में अभी al और mg प्लस 2 को देखते हैं, तो इस इन दोनों में से किसकी साइज, तो al और mg प्लस 2 है। देखो यहां पे इसका एटॉमिक नंबर है 13, इसका 12 है, यहां पे प्रोटॉन है 13 और इलेक्ट्रॉन भी 13 है। यहां पे प्रोटॉन है 12 बट इलेक्ट्रॉन विल बी वेरी लेस, दैट इज अ 10, राइट? दैट्स व्हाई वी कैन से दैट द साइज ऑफ द एल्यूमिनियम की साइज क्या आएगी, mg प्लस से ज्यादा इसकी कम आएगी, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज यहां पे 12 है तो इलेक्ट्रॉन 10 ही है, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज विल बी मोर इन mg एज कंपेयर टू दैट ऑफ air. Okay, that's why if you want to write down now order, then how you can write down the order? So the order that is the mg की size सबसे ज्यादा, फिर बाद में al, फिर बाद में क्या आएगा mg plus 2 and then al plus 3. क्यों? क्योंकि mg plus 2 यहां पे देखो mg plus 2 है और al plus 3 है, इसको हम iso electronic species बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसका atomic number 12 है, इसका 13 है। देखो तो यहां पे प्रोटॉन कितना आएगा 12, तो इलेक्ट्रॉन कितना आया तो 10, यहां पे प्रोटॉन 13 है बट इलेक्ट्रॉन विल बी 10, राइट? क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन इसने डोनेट कर दिए, तो इलेक्ट्रॉन 10 आ गया, तो इलेक्ट्रॉन सेम है बट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज किसमें ज्यादा है, इसमें, तो साइज कम होगी, तो इसकी साइज कम होगी, राइट? एंड दैट्स व्हाई आई कैन आल्सो राइट डाउन हियर दैट al प्लस 3 की साइज mg प्लस 2 से कम है। इज इट क्लियर? So this is how is the correct order of what ionic radius. Is it clear? Write down. Then after you see the some examples are also there. Let us start. First of all, write down all these things. हो गया, अभी एग्जाम्पल देखते हैं हम। यू हैव टू ट्राई योरसेल्फ, राइट? अरेंज इन डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ साइज, पहला एग्जाम्पल है अरेंज इन डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ साइज, साइज और यू कैन ऑल्सो राइट डाउन एटॉमिक और आयनिक रेडियस ऑफ व्हाट, पहला चलो k प्लस cl माइनस, k प्लस cl माइनस देन s माइनस 2 एंड ca प्लस 2। अभी देखो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है आपको साइज। डिक्रीजिंग ऑर्डर मींस पहला जिसकी साइज बहुत बड़ी है वो आयन पहले आएगा। तो देखो यहां पे के पोटेशियम देन cl माइनस then s minus 2 और then ca plus 2, इसका एटॉमिक नंबर क्या है 19, 17, ये 16 और ये 20, राइट? अभी देखो कि यहां पे प्रोटॉन आएगा 19, तो इलेक्ट्रॉन कितना आएगा 80, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया। यहां पे प्रोटॉन आया 70 और इलेक्ट्रॉन आया 18, यहां पे प्रोटॉन आया 16 और इलेक्ट्रॉन आया 18, यहां पे प्रोटॉन आया 20 तो इलेक्ट्रॉन आया 18। सी वी कैन से दैट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर सेम, दैट्स व्हाई वी कैन से इट इज अ आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज,
इसको हम क्या बोलते हैं, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, राइट। अभी जिसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है ना, उसकी साइज कम होगी। तो यहां पे देखो आप, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज किसमें ज्यादा है, किसकी, तो कम, जिसमें कम उसकी साइज ज्यादा। तो वी हैव टू राइट डिक्रीजिंग ऑर्डर। डिक्रीजिंग मीन्स पहले एस माइनस टू लेस, देन कौन सी ए माइनस, देन के प्लस एंड देन सी ए प्लस टू, राइट। इज इट क्लियर, इसकी साइज ज्यादा होगी ना एस की, ये इज इट क्लियर। एस माइनस की साइज सी एल माइनस से ज्यादा, के प्लस और सबसे कम किसकी साइज सी ए प्लस टू। अभी हमको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, तो कैसे लिख सकते हैं, सी ए प्लस टू की साइज क्या होगी, सबसे ज्यादा, तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया ना, सबसे ज्यादा फिर कम फिर कम फिर कम, और ऐसा लिखना है तो k plus then cl minus and then s minus 2, is it clear, right। तो इसकी साइज सबसे ज्यादा क्यों, क्योंकि इसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कितना है, कम है। Why? Because the number of electrons will be same, okay, right now. दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं, अरेंज इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ साइज, अरेंज इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ साइज। चलो देखते हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर एन ए प्लस एन जी प्लस टू, फिर बाद में ए एल प्लस थ्री एफ माइनस, ए एल प्लस थ्री एफ माइनस, देन ओ माइनस टू एंड सी माइनस फोर। चलो देखते हैं, अभी एन ए प्लस, इसमें इलेवन, तो प्रोटॉन आएंगे इलेवन और इलेक्ट्रॉन आएगा टेन, राइट, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन उन्होंने डोनेट कर दिया। एन जी प्लस टू है तो इसका एटॉमिक नंबर 12 है, तो प्रोटॉन आएंगे 12 पर इलेक्ट्रॉन आएंगे 10। Al प्लस 3 है तो 13 है, तो प्रोटॉन आएंगे 13 बट इलेक्ट्रॉन विल बी 10। F माइनस है 9 है, तो प्रोटॉन विल बी 9 बट इलेक्ट्रॉन विल बी 10, राइट। O माइनस 2 है एटॉमिक नंबर 8, तो प्रोटॉन आएंगे 8 बट इलेक्ट्रॉन विल बी 10। एंड सी माइनस फोर है, तो ये यहाँ पे 6, तो प्रोटॉन आएंगे 6 और इलेक्ट्रॉन आएंगे 10। अभी देखो, अभी क्या है कि दिस इज आल्सो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, एंड इफ यू वांट टू राइट एन इंक्रीजिंग ऑर्डर, इंक्रीजिंग ऑर्डर मींस सबसे कम साइज किसकी, तो जिसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है, एएल प्लस 3, एएल प्लस 3, फिर बाद में आएगा एमजी प्लस 2, फिर बाद में एनए प्लस, देन आफ्टर F minus, then after O minus 2 and then after C minus 4. Understand? So this is the size. And the increasing order means less than, less than, less than, less than, less than. Means किसकी size सबसे ज्यादा, तो C minus 4 की. Understand? So all these things you have to know. So here today we have completed the topic, that is the ionic radius. That what is the ionic radius? One thing that you have to remember, that the ionic size or ionic radius of positive ion will be less than its parent atom, whereas negative ion will be more than its parent atom. Understand? And second thing that you have to remember, that if the number of electrons are same, then we can say it is a isoelectronic species. Understand? So up to here it's enough, right? In the next video we are going to discuss about the ionization enthalpy. That is the most important topic is there. Okay. So thank you. Thank you very much.